नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो में डॉक्टर रिकविक की R9 दवा के बारे में बताया जाएगा। ये दवा कफ ड्रॉप्स के तौर पर इस्तेमाल की जाती है, यानी सांस से मुतल्लिका अज़ा की बीमारियों में इस्तेमाल होती है। इसकी मज़ीद तफसील इस तरह है। इसे भी R8 की तरह सांस से मुतल्लिका अज़ा के ऊपरी हिस्से के मसाइल में इस्तेमाल किया जाता है। सांस से मुतल्लिका अज़ा की सोजिश की वजह से पैदा होने वाली खांसी में ये बहुत ही कारआमद दवा है। इसी तरह ये दवा दमे में भी बहुत मुफीद है। इसके अलावा हवा की नालियों की सोजिश की वजह से पैदा होने वाली शिकायत ख़ुसूसन ब्रोंकाइटिस में भी ये बहुत कारआमद है। इसके साथ फेफड़ों की टीबी यानी लंग्स के इन्फेक्शन में भी इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। इस दवा को शदीद खांसी, दम घुटने वाली खांसी और हवा की नाली की सोजिश की वजह से पैदा होने वाली घुटन और दर्द में इस्तेमाल किया जा सकता है। ये दवा ना सिर्फ खांसी को आराम देती है, बल्कि इसके साथ साथ सांस से मुतल्लिका अज़ा में अटकी हुई बलगम को बाहर निकालने में भी मदद देती है और आवाज़ निकालने में पैदा होने वाले मसाइल को दूर करती है। इसी तरह दिल ख़राब होना और कै आने में भी मुफीद है। ये दवा सांस के अफ़ाल को बेहतर बनाने में मदद करती है और सेहतमंद तनाव से पाक ज़िंदगी को बरकरार रखने में मदद करती है। तरीक़ा इस्तेमाल: बीमारी के आगाज़ में हर 1 घंटे के बाद 10-10 कतरे पानी में डालकर इस्तेमाल करें। इसी तरह इसे R8 के साथ अदल बदल कर इस्तेमाल करने से इसकी इफ़ादियत बढ़ जाती है। बीमारी की हालत में बेहतरी के बाद इसे हर 2 घंटे बाद इस्तेमाल करें। काली खांसी की सूरत में इसे दिन में 4 से 6 मरतबा इस्तेमाल करें। दायमी ब्रोंकाइटिस के मरीज़ों को हर 2-3 घंटे में 10 से 15 कतरे लेने चाहिए। नज़ला, ज़ुकाम और बुखार की सूरत में R6 को इस्तेमाल करें। R9 के मरकब में शामिल अद्वियात के नाम ये हैं: